हेलो फ्रेंड्स, आइए आज कुछ इम्पोर्टेंट कनेक्टर्स की बात करते हैं। फ्रेंड्स, कनेक्टर्स वो वर्ड्स होते हैं जो दो सेंटेंसेस को आपस में जोड़ते हैं ताकि आप अपनी बातें किसी भी सिंपल या कॉम्प्लेक्स तरीके से बोल सकें। आइए फ्रेंड्स देखते हैं। सबसे पहले हमारा जो वर्ड है वो है वेयर इन। हिंदी में इसको हम कहेंगे जिसमें कि। वेयर एज जबकि। ऑल्दो ये भी जबकि। नेवरदलेस फिर भी या ऐसा होने के बावजूद भी। बिकॉज क्योंकि। एज सून एज जैसे ही। सो दैट ताकि। डेस्पाइट इसके बावजूद भी। हाउ एवर हालांकि। देयरफॉर इसीलिए। एट दैट टाइम उस वक्त। मोर ओवर इसके अलावा। इमीडिएटली तुरंत। अगेन फिर से। एंड फ्रेंड्स लास्ट में नो मैटर व्हाट किसी भी हाल में चाहे कुछ भी हो जाए। So friends, these are some important words that you can use to connect two sentences and it will make your English better. Thank you for watching.